सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि मेरे ब्लॉग की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। और मेरे सामने बैठे हैं राकेश जी। अब ये हम आपको कुछ बताएंगे मंदिर के बारे में। इतना दूर दूर तक जंगल ही जंगल है। पहाड़ पे है, ये बहुत ऊंची पहाड़ी है, पर व्यू बहुत औसम है। एक बार ज़रूर आइएगा एमपी में, देखिए बहुत अच्छा व्यू है। मनाली शिमला सब फेल है। आपका स्वागत है मेरे चैनल ब्लॉग विद विकास शर्मा। आज मैं आपको बटुक भैरवनाथ जी के मंदिर के दर्शन कराने जा रहा हूँ। ये एमपी में है। एमपी के अंदर ही मैंने आपको उनकी तोरिया के दर्शन कराए हैं और वीर सिंह के पैलेस महल के दर्शन कराए हैं। अब मैं आपको बटुक भैरवनाथ जी के मंदिर के दर्शन कराऊंगा। ये जो आप सामने देख रहे हैं यही मैरो बाबा का मंदिर है। हम यहाँ पे जाएंगे, ये थोड़ा ऊंचाई पे है तो हमें यहाँ पे जाना पड़ेगा। चढ़ाई चढ़ के सीढ़ियाँ चढ़नी पड़ेगी, थोड़ा जंगल के रास्ते से होते हुए मुझे अंदर के साइड से जाना पड़ेगा। तो पथरीला रास्ता है, ऊबड़ खाबड़, थोड़ा संभल के चलना पड़ेगा। मैं आपको पूरी जर्नी दिखाऊंगा, ए टू जेड, कुछ मिस नहीं करूंगा। पूरी कोशिश करूंगा कि मैं आपको वीडियो में छोटी छोटी डिटेल भी आपको शो करूं ताकि आपको लगे कि आप खुद ही मंदिर के दर्शन कर रहे हैं। मेरे साथ बने रहिए। ये वीडियो लंबी हो सकती है, इसके लिए मैं माफ़ी मांगता हूँ, क्योंकि ये लंबी इसलिए होगी क्योंकि मैं इसमें छोटी छोटी बारीकियाँ भी ऐड करना चाह रहा हूँ और मैं इस वीडियो में पूरी डिटेल दूंगा आपको, कैसे चढ़ाई है, कैसे जाना है और क्या क्या देखने के लिए वहाँ पे हैं। और मैं आपको एक व्यक्ति से आपके इस यहाँ के बारे में डिटेल भी आपको शेयर करूँगा। आप पूरी वीडियो देखते रहिए। चलिए भैरव बाबा का जयकारा लेके हम आगे बढ़ते हैं। जैसे कि आप देख रहे हैं सामने सीढ़ियाँ हम चढ़ रहे हैं। सीढ़ियाँ नॉर्मल साइज में हैं, चढ़ाई में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। नॉर्मल चलते जाएंगे तो आप प्रॉपर तरीके से ऊपर तक पहुंच जाएंगे। सीढ़ियों का थोड़ा डिस्टेंस है, ये नहीं कहूँगा कम है, पर बहुत डिस्टेंस है नॉर्मली। जैसे हमने उन लोगों की टोरिया की सीढ़ियाँ वारी की थी वैसे सीढ़ियाँ का साइज बढ़ता जा रहा था, पर यहाँ पे वो नॉर्मल सीढ़ियाँ हैं, आप इजी तरीके से चढ़ सकते हैं। आसपास का एरिया वही जंगल का है, आप देख सकते हैं। आप सीढ़ियाँ हम काफ़ी ऊंचाई पे चढ़ चुके हैं फिलहाल अभी तक। धीरे धीरे चल रहे हैं तो हमें कोई प्रॉब्लम फेस नहीं हुई है अभी तक, इजी तरीके से जा रहे हैं। बारिश का टाइम है और चारों तरफ हरियाली है। यहाँ का व्यू इतना औसम है, मैं आपको बयान नहीं कर सकता। यहाँ पे पॉजिटिव एनर्जी काफ़ी सारी है, हरियाली है, ऑक्सीजन लेवल काफ़ी अच्छा है, बहुत अच्छा व्यू है चारों तरफ। यहाँ ट्रेन है, ये सामने आप देख रहे हैं ये मंदिर है। मंदिर पे हमारे पंडित जी भी दिखे हैं और ये देखो हमारा स्वागत हो गया है और हम मंदिर में प्रवेश करने जा रहे हैं। और ये मंदिर का हिस्सा है, आप देख सकते हैं। ये मंदिर के हिस्से में ऊपर आ चुके हैं। ये सामने का सारा हिस्सा देखिए, ये देखो दूर से वो महल दिख रहा है, वही वीर सिंह पैलेस है। ये देखिए सामने आपके आ गया है वीर सिंह पैलेस। के पास जो झील है वो भी आपको दिख रही होगी साफ। दूर दूर का नज़ारा यहाँ से बहुत आसानी से दिख जाता है। ये भी ऊंचाई पे है, ये भी नहीं कह सकते कि ये ऊंचाई पे नहीं है। ये भी पंचम कवि की टोरिया के नाम से प्रसिद्ध है। बटुक भैरवनाथ जी का मंदिर है। बटुक भैरवनाथ जी के मंदिर के ऊपर शिव जी का मंदिर है, उसको पीताम्बर शिव जी का मंदिर भी कहा जाता है। चलिए हम मंदिर का दर्शन करते हैं अब।
बटुक भैरवनाथ में। जय हो बटुक भैरवनाथ। इस वक्त हम बटुक भैरव के मंदिर में हैं और ऊपर जाना है, इसको दिखाते हैं, प्रदर्शन करते हैं। चमगादड़ चमगादड़ तो ऊपर चलते हैं। जैसे ही ऊपर पहुंचे तो हमारे इतना अच्छा व्यू देख के पहले तो दिल एकदम हरियाली से भर गया। जैसे आप सामने हरियाली दिख रही है, इतना प्यारा लगा, इतना प्यारा, इतनी प्यारी हवा चल रही थी। ऊपर से हम मंदिर में हैं, एक पॉजिटिव एनर्जी वैसे ही आ रही है। ऊपर से चारों तरफ का माहौल देखे बहुत ही मन को शांति मिली थी। आप बयान नहीं कर सकते, आप व्यू देखिए। देखिए मंदिर के ऊपर आए हैं, इतना दूर दूर तक जंगल ही जंगल है। पहाड़ पे है, ये बहुत ऊंची पहाड़ी है, पंचप की पहाड़ी कहते हैं। देखिए जहाँ तक देखेंगे दूर दूर तक जंगल ही जंगल फैला हुआ है। बहुत ऊंचाई पे बटुक भैरवनाथ जी ने अपना बाग बना रखा है। चलिए और एक्सप्लोर करते हैं इस मंदिर को। बोलो बटुक भैरवनाथ की जय। ये तो है। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे चैनल में। और मेरे सामने बैठे हैं राकेश जी। और ये हम आपको कुछ बताएंगे मंदिर के बारे में। इनके पास भी कुछ जानकारी है, वो हमें शेयर करेंगे। तो राकेश जी बताइए क्या नाम है और कहाँ पे है ये मंदिर? ये मंदिर आपका दतिया ज़िले में पड़ता है, जो कि दतिया एमपी में है। और ये दतिया से करीब 2 किलोमीटर दूर बाहर जंगल की ओर है। अच्छा। नेशनल हाईवे क्रमांक निकला है अपना 5 से ही। आप पीछे देख रहे हैं गाड़ियाँ जा रही हैं, जैसे 75 नेशनल हाईवे बोलते हैं। 75 नेशनल हाईवे। हाँ, और दिल्ली वाली लाइन भी निकली हुई है, रेलवे लाइन। तो ये सिटी से करीब 2 किलोमीटर दूर पंचम कवि किटोरिया के नाम से जाना जाता है। पंचम कवि किटोरिया के नाम से ये बटुक भैरवनाथ जी का मंदिर है। हाँ, जाना जाता है। और कुछ इसके बारे में बहुत बताना फेमस चाहिए? पुराना मंदिर है, पुराने टाइम से है। और यहाँ दूसरे मंजिल पे यहाँ शंकर जी का मंदिर है, जो पीताम्बरेश्वर शंकर जी के महाराज नाम से जाना जाता है। ओके, पीताम्बरेश्वर शंकर जी का मंदिर। हाँ, ये और इन्हें पंचम किटोरिया की वो क्यों कहा जाता है? ये क्योंकि जो यहाँ का जो परिवार था एक पंचम कवि के नाम से, अच्छा। उन लोगों ने इसका निर्माण कराया था, तो इसलिए इसको नाम दिया गया पंचम कवि किटोरिया। पंचम कवि किटोरिया। हाँ, जो यहाँ के वंशज थे पंचम कवि के नाम से, वो लोग कवि थे 5 लोग। अच्छा। उन लोगों ने मिलकर इस मंदिर की स्थापना की, इसलिए इसका नाम पंचम कवि किटोरिया पड़ा गया। आपने सुना पंचम कवि के बारे में, इस पंचम किटोरिया के बारे में? ये बटुक भैरव बाबा का बेसिकली मंदिर है। ये पंचम किटोरिया पे स्थित है और ये जंगल के अंदर है और प्रॉपर तरीके से। आपको अगर आने के लिए जंगल को पार करके आना पड़ेगा। इसके आसपास पूरा जंगल ही जंगल है। बेसिकली लोग आते रहते हैं यहाँ पिकनिक मनाने के लिए। पिकनिक स्पॉट के नाम से भी फेमस है। पिकनिक स्पॉट, जैसे कभी आपको पिकनिक की कोई रिक्वायर्ड होती है, अगर आप चाहते हैं पिकनिक जाना तो आप यहाँ पर जा सकते हैं। ये बहुत अच्छा है यहाँ का देखने वाला। चारों तरफ खुला वातावरण है और दूर दूर तक देख सकते हैं, खुली हवा है। पूरा जंगली जंगल है, सब कुछ जंगली दिखाई देगा आपको, कुछ कुछ दिखाई नहीं देगा। दूर दूर तक जंगल है, हरियाली है, एक प्राकृतिक माहौल है चारों तरफ।
एक शहरों से दूर एक प्राकृतिक माहौल आना है तो आप एमपी आइए। एमपी में आपको बहुत सारे मंदिर और तीर्थ स्थल आपको मिलेंगे जिसके आप दर्शन कर सकते हैं और आत्मा को परमात्मा से मिला सकते हैं। सामने देखिए वो हनुमान जी की उन्न की तोड़िया का मंदिर है, यहाँ पे हम पहले गए थे। यहाँ से बहुत दूर है। बहुत सुंदर व्यू है। आपको दिखा रहे हैं यहाँ पे एक छोटा सा कुआं बना रखा है, इतनी ऊंचाई पे कुआं बना रखा है। देखो इसका पानी इतनी ऊंचाई पे कुआं है, शायद बारिश के पानी के लिए है। दोस्तों हम ऊपर आ चुके हैं। यहाँ का व्यू देखिए, व्यू देखिए, सिर्फ जंगल ही जंगल है। ये भीड़ का उधर देखिएगा, वहाँ पे हनुमान जी का मंदिर है, उन्नू की तोड़िया, जिसका मैंने वीडियो बना रखी है, आप देख सकते हैं और मेरे डिस्क्रिप्शन में जाके मिल जाएगा आपको लिंक। उन्नू की तोड़िया के नाम से हनुमान मंदिर है, वो भी बहुत ऊंचाई पे है। हमने बहुत ऊंची सीढ़ियाँ चढ़ी थी, लिटरली सांस फूल गई थी। और यहाँ पे गाड़ी आ सकती है, काफ़ी कम सीढ़ियाँ हैं यहाँ पे। हमने इसलिए यहाँ पे आए थे, एक बार हम देख लें कि भैरव बाबा का मंदिर कैसा है। हमने वहाँ पे जो आपको दिख रहा है वो किले की वीडियो बनाई है, वीर सिंह का पैलेस, उसकी वीडियो बनाई है। हमने बहुत वीडियो बना रही है, आप लोग मेहनत कर रहे हैं। प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें। मैं आप लोग की वीडियो लाता रहूँगा जितना हो सकेगा मेरे पास। मैं वीडियो कैमरे शूट करता हूँ तो थोड़ी वीडियो क्वालिटी ठीक नहीं आएगी, तो इसलिए माफ़ी मांगता हूँ। बाकी थैंक यू मेरी वीडियो देखने के लिए। पर व्यू बहुत औसम है, एक बार ज़रूर आइएगा एमपी में, देखिए बहुत अच्छा व्यू है। मनाली शिमला सब फेल है इनके आगे। देखिएगा बहुत अच्छा व्यू, बहुत सुंदर व्यू है।